जय श्री राम दोस्तों, VK इलेक्ट्रॉनिक में आपका स्वागत है। तो जैसा कि मैंने ये दिखाया था, अनबॉक्सिंग वीडियो होगा मेरे चैनल पे। इसके साथ मैंने बेस्ट टेबल भी ऑर्डर किया था, MB कलेक्शन का था जो। तो वो देखने में ठीक ठाक था, बट उसमें जब लाइट मैंने दिया तो वो काम नहीं कर रहा था, तो ख़राब निकल गया। तो उसको मैंने रिटर्न कर दिया और सोचा क्यों ना इसी बोर्ड पे टेस्ट किया जाए। जैसा कि ये बोर्ड है मेरे पास 3773, तो क्यों ना इसी पे टेस्ट किया जाए। तो बिल्कुल सप्लाई है सब। देखिए ये बोर्ड है मेरा और इसमें 30030 बोल रहा है। और ये रहा ट्रांसफार्मर जो मेरा 24024 है, 5 एम्पियर MB कलेक्शन का है। पिछली वीडियो में होगा, आप लोग देख लीजिएगा। और इसी से मैंने दिखा देता हूँ आप लोगों को। ये रहा, इसी का बेस्ट टेबल यूज करूँगा इस बोर्ड के लिए। तो यहाँ पे जो रेजिस्टेंस लग के आता है, ऑडियो इन और एक ग्राउंड। तो ये हो गया मेरा एक इन, क्योंकि ये मोनो बोर्ड है तो दो ही लगता है। तो एक ऑडियो इन हो गया और एक ग्राउंड हो गया। और यहाँ पे आ गया मेरा 35035, 30030 ये बोला ना, 35035 ये DC बन के देता है। तो यहाँ पे देखिए आप लोगों को मैं समझा देता हूँ कनेक्शन। हमारा ये हो गया, यहाँ से आया। देखिए यहाँ से आप लोग को टूल्स की मदद से दिखा सकता हूँ। यहाँ से ये आया और यहाँ पे ये ग्राउंड हो गया और ये हमारा हो गया प्लस। तो ये हमारा हो गया प्लस और ये हो गया माइनस। इधर से मैं आप लोगों को दिखा दूँ, एक मिनट। तो देखिए इधर जो कैपेसिटर लगा है ये 35 वोल्ट का है। तो ये रहा मेरा माइनस, तो यहाँ पे आ गया माइनस। और इधर से घूम के ऐसे गया, ये प्लस हो गया, फिर इधर माइनस हो गया और इधर प्लस, फिर ये प्लस। तो कनेक्शन हो गया। मैं इसको ऐसे ही लगा लेता हूँ। और आप लोगों को एक सॉन्ग चला के दिखा देता हूँ कैसा परफॉर्मेंस है इसका। और इधर ये रह गया प्लस ग्राउंड और बीच में होता है माइनस, इसका है 30 माइनस 30 प्लस और ग्राउंड। और ये रहा स्पीकर आउटपुट और ये इधर है ऑडियो इन यहाँ पे। तो देखिए मैं इसका ऑडियो इन लगा देता हूँ। इधर से लगेगा आई से। और इसका कनेक्शन बिल्कुल सही करना है, क्योंकि ये उल्टा होगा तो ये ख़राब हो जाएगा। तो ये ऑडियो इन हो गया और ये मैंने कर दिया पावर सप्लाई। प्लस देख लेना है, तो इधर रेड वाला प्लस है और ये बीच वाला माइनस है, ऐसे ही लगेगा। इधर कनेक्ट कर दिया मैं, आप लोगों को दिखा देता हूँ। इधर ये हो गया, इसको मैं रख देता हूँ यहीं पे, कहीं अड़ा देता हूँ। इसको बाद में मैं फिक्स कर दूँगा यहीं पे, उसकी मुझे टेंशन नहीं है। इधर यहाँ पे मैं इसको रख देता हूँ। आप लोग को दिखनी भी तो चाहिए कि इसमें लाइट है और यही चल रहा है। और ये इसका आउटपुट और ये रहा स्पीकर। इसको मैं निकाल देता हूँ। ये 8 इंच का सब बूफर है, सब बूफर वही, ये बूफर स्पीकर होता है वही। और ये मैं इसका कनेक्ट कर देता हूँ, माइनस की जगह माइनस और प्लस की जगह प्लस। बहुत सिंपल कनेक्शन है दोस्तों। अगर किसी को डाउट लगे तो मुझे कमेंट कर सकता है, मैं बता सकता हूँ। और बेस्ट टेबल की तो ज़रूरत है, बट अलग चलाना हो तो। मेरी पूरी रेडी हो गई है। इसको मैं ऐसे ही रख देता हूँ क्योंकि ये नहीं चलेगा, ये मैंने निकाल दिया है। और इधर आ गया ऑडियो इन इस बोर्ड के लिए। और बेस्ट टेबल इस बोर्ड में सब बिल्कुल अच्छा से काम करता है। इसमें का स्पीकर भी काम करता है, लेकिन मैं अभी लगाया नहीं हूँ इसमें का स्पीकर, क्योंकि इसको तो मैंने ऑलरेडी बजा के दिखा दिया है। ये भी अच्छा काम करता है, लेकिन देखते हैं क्या इससे अच्छा ये परफॉर्मेंस देता है कि नहीं। और सेम पावर सप्लाई, ऐसा कोई नहीं है कि इसके लिए अलग पावर सप्लाई है, ऐसा कुछ नहीं है। तो ये मैंने कनेक्ट कर दिया है और ये स्पीकर हो गया। अब मैं इसमें थोड़ा लाइट दूंगा, इसको ऑन करके आप लोग को दिखाता हूँ, ठीक है।
ठीक है, इसमें हम लाइट देते हैं, रुकिएगा। इसको देखिए लाइट दे दिए, इसमें लाइट आ गया, दिख रहा होगा आप लोगों को। अंदर ना गिरे के चाहिए, इसमें लाइट आ गया, देखिए बिल्कुल आप लोगों के सामने है। और इधर भी ब्लूटूथ में आ गया है। अब मैं इसको ज़रा कनेक्ट कर लेता हूँ, मेरे पास एक फ़ोन है। और वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है। मैं इसका कनेक्शन ऐसे तैसे कर लिया, इसको बाद में पूरा फिटिंग कर दूंगा, फिनिशिंग। इसको ज़रा मैं पेयर कर लेता हूँ। पेयर्ड हो गया। कोई सॉन्ग चला लेता हूँ एंशियंस वाला। ऐड आ गया है, देखिए बिल्कुल वही ट्रांसफार्मर है 24/024 जो बन के 35/035 हो रहा है। तो मतलब 35/035 वो बनता है, लेकिन कनेक्ट करने के बाद वो 30 पे 27 पे ऐसे चलता है, और इसके लिए इनफ है। और इतना में इसका फुल्ली परफॉर्मेंस है। और ये होता है 8 ओम का स्पीकर है, सबवूफर स्पीकर जो भी आप बोले, यही है। चलिए यहाँ से मैं फुल कर देता हूँ, पूरा फुल हो गया। एक मिनट, ये ओके बोल रहा है, यहाँ से फुल हो गया। अब मैं इसको ट्रेबल खोलता हूँ, फुल हो गया। अब मैं बेस को ऑफ करूँगा, देखिएगा। गजब। गाइस 37-73 से तो अच्छा बज रहा है। देखिए मैं बेस को बहुत कम करके रखा हूँ, देखिए फुल कर दे रहा हूँ तो ये समझ में नहीं आ रहा है, इतना न जम पड़ा है। आप लोगों के सामने लाइट चलिए दूसरा गाना चलाते हैं। अच्छा काम कर रहा है। इसको मैं फिटिंग कर दूंगा एक बार अच्छे से, इसको इसमें लगा दूंगा। उसके बाद 15 या 12 इंच का कहीं से स्पीकर लाऊंगा, उसके साथ आपको दिखाऊंगा बिल्कुल प्रॉपर इसका कितना पावर। मुझे तो लग रहा है इस पे 4-5 बजेगा, मतलब इससे अच्छा है, 37-73 से अच्छा है एकदम फाइनल, मैं बहुत बता सकता। चलिए दूसरा गाना बजाते हैं।
थैंक यू सो मच दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करिएगा चैनल को और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। थैंक यू सो मच दोस्तों।